तो ये देखें 4 मशीनें 4 थनों को लग चुकी हैं। नीचे देखें दूध आना स्टार्ट हो गया है। तो इसी तरह से सारा प्रोसेस जारी रहेगा और ये 1 बाय 1 जानवर लगते रहेंगे और चुवाई होते रहेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा 5 मिनट में ये 20 जानवर हमारे चुवाई हो जाएंगे मशीनें लगने के बाद में। ये मैं जानवरों का दूध भी दिखाऊंगा कि कितना दूध जानवर दे रहा है और कितनी देर में दे रहा है। ये सारा इस प्रोसेस में हमारे 3 लड़के स्टार्ट हैं 1 बाय 1।